नमस्कार दोस्तों, एक नए शानदार वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं ऐसे गरीब मजदूर की प्रतिभा जो मजदूरी करता है। दोस्तों, गांव में भी ऐसे ही प्रतिभा छुपे हुए होते हैं जिन पर कोई ध्यान नहीं देता है और किसी की नज़र नहीं पड़ती है। तो ऐसे ही प्रतिभा को आज आपको वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। और दोस्तों, वीडियो अगर आप पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आइए दिखाते हैं ऐसे मजदूर की जो दिहाड़ी का काम करता है और गाना इतना बढ़िया गाता है कि सुन करके आपका तबीयत मस्त हो जाएगा। तो दोस्तों, बिना देरी किए हुए चलिए आपको दिखाते हैं इस गरीब मजदूर की मधुर और सुरीली आवाज़। अच्छा, क्या नाम है आपन? हमार नाम हबीब अंसारी। हबीब अंसारी जी, कहाँ घर है? जा सुनबर सा गाँव का नाम? सुनबा सा है और नइखे दुकनिया ओकरी अगवा बा। अच्छा अच्छा, घरवा। हाँ, अच्छा अच्छा। अरे उनको ओरी हमार हाँ? कंकर चुनी चुनी मोहला बनवनी तो लोग कहे घर मेरा ये राम। ना घर तेरा ना घर मेरा, ना घर तेरा ना घर मेरा, चिड़िया रे न बसिराए राम। बिरहा के अगिया जरेला यही तन में कौन सखी मारी दहली टोनाए राम। ए कंकर चुनी चुनी महल बनवानी लोग कहे घर मेरा ये राम। कंकर चुनी चुनी महल बनवानी लोग कहे घर मेरा ये राम। बहुत बढ़िया, बस यही में बनवा हमारा टेंशन होला। अच्छा अच्छा। अच्छा, ये बताइए कै बच्चे हैं आपके? दू बार का करे ललू? अब छोट छोट बालो। छोट छोट बालो? हाँ, पढ़ा वढ़ा लालो। अच्छा अच्छा। आपके उम्र कितना हो गया? अरे हमरो नगदा होइए गई हुई। तब वो 40 से कम होती हुई नहीं 40 पता है 50 होगा। हाँ? और देखिए दोस्तों, ये मजदूर हैं तो क्या मनरेगा के तहत कैसा रोज दिहाड़ी पर? हाँ, दिहाड़ी पर काम कर रहे हैं। ये देखिए रोड बन रहा है गांव में, सोनबरसा कुशीनगर में पड़ेगा ना। एक चाचा यहाँ भी हैं और यहाँ देखिए इतनी लोग सुन रहे हैं इनके गाना को। नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का, नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का, सदा ना रहा है सदा ना रहेगा, जमाना किसी का, नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का। सुख और दुख में बसर करना सीखो, अपने कमाई में गुजर करना सीखो, नहीं चाहिए हक दबाना किसी का, नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का, नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जब आवे याद करे जाए कुहू केला, एक साथ जाई जा आखुबे बती आई जा, एक दूसरे के ये क्रिया धराई जा। बोहे नदिया के तीर बोहे बोहे झिरी झीर, ए मनवा ये सिहिरेला, जबू जबू आवे याद करे जा ये कुहू केला, करे जा कुहू केला। ए गौआ के बहारवा ये पकवाई नरवा, ये के साथ खेली जाए घुमरी परौआ।
बोहे नदिया के तीर बोहे बोहे झिरी झीर ये मनवा ये सिहरेला जबू जबू आवे याद करे जा ये कुहू केला करे जा कुहू केला। अच्छा ये का रहल ह? भरत व्यास के निर्गुण गाना है सर। अच्छा अच्छा, और कोई थोड़ा बढ़िया बताइए, सुनाइए बढ़िया। ना जो जानकारी है वो है। देखिए तिवारी जी भी आ गए हैं यहाँ। चलिए। चाहे खींची ठेला गाड़ी हम के सारी रे चाही कबल फीची गावना के छारी हम के सारी रे चाही कबल फीची गावना के छारी हम के सारी रे चाही संगही के सखी सब जिया तारा सवेली किसिम के साड़ी लहंगा झमकावेली लहंगा झमकावेली हो चोरी करी ह पपियू चाहे खींची ह ठेला गाड़ी हमके सारी रे चाही कबल फीची गावना के छारी हमके सारी रे चाही संगही के सखी सब जिया तारा सवेली किसिम के सारी लहंगा झमकावेली लहंगा झमकावेली।